जी दोस्तों, बहुत से फ्रेंड्स मुझे बोलते हैं कि जब हम गाड़ी को ड्राइव कर रहे होते हैं, ठीक है, गाड़ी रोकनी है हमने, तो सबसे पहले हम क्लच दबाएं या ब्रेक। आपने दोस्तों गलती नहीं करनी, सबसे पहले आपने क्या करना है, क्लच को नहीं दबाना, ब्रेक को दबाना है। ठीक है, जब जैसी गाड़ी स्लो होगी आपने क्लच पे पाँव रख लेना है। ठीक है, इस तरीके से सब गाड़ी को रोकने का सही और साइंसी जो सही तरीका है वो यही है। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।